दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अमिक फोर्जिंग लिमिटेड कंपनी के बारे में। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे अमिक फोर्जिंग लिमिटेड कंपनी क्या काम करती है और दोस्तों क्या ये 1500 रुपये वाला स्टॉक अपने स्ट्रॉन्ग बिजनेस के दम पर और ऊपर जा सकता है। आइए दोस्तों समझते हैं इस छोटे से वीडियो में। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं ये कंपनी क्या काम करती है। दोस्तों अमिक फोर्जिंग लिमिटेड एक ऑटो एंसिलरी और फोर्जिंग सेक्टर की कंपनी है। यह कंपनी मेनली फोर्ज्ड स्टील कंपोनेंट्स यानी मजबूत लोहे के पार्ट्स बनाती है। अगर दोस्तों आसान भाषा में समझाऊं तो गाड़ियों और मशीनों में जो हैवी ड्यूटी मेटल पार्ट्स लगते हैं जैसे शाफ्ट, फ्लैंक्स और रिंग्स, यह कंपनी बनाने का काम करती है। दोस्तों अगर इस कंपनी के प्रोडक्ट्स के ऊपर नज़र डालें तो यह कंपनी फोर्ज स्टील कंपोनेंट्स यानी हाई स्ट्रेंथ वाले मेटल पार्ट्स, फ्लैंक्स यानी मतलब पाइप और मशीन्स को जोड़ने वाले पार्ट्स होते हैं दोस्तों, शाफ्ट और रिंग्स बनाने का काम करती है। मतलब जो मशीन और व्हीकल्स के रोटेटिंग पार्ट्स होते हैं वो बनाती है। यानी दोस्तों सिंपल भाषा में समझे तो ये कंपनी इंडस्ट्रीज और ऑटोमोबाइल्स के लिए हैवी मेटल पार्ट बनाने का काम करती है। दोस्तों अगर हम वहीं बात करें कि इन प्रोडक्टों का कहाँ इस्तेमाल होता है तो दोस्तों इन प्रोडक्टों का इस्तेमाल ऑटोमोबाइल्स इंडस्ट्रीज यानी जहाँ कार्स और ट्रक्स बनते हैं वहाँ इंडस्ट्रियल मशीनों में इनका यूज होता है। ऑयल और गैस सेक्टर में जो हैवी मशीनें रहती हैं उनमें यूज होता है और इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ में बड़ी बड़ी मशीनों में इस्तेमाल होता है। मतलब दोस्तों ये कंपनी मल्टीपल इंडस्ट्रीज़ को सप्लाई करती है। दोस्तों स्टॉक के ऊपर अगर हम इस कंपनी की नज़र डालें तो अभी इस कंपनी का शेयर प्राइस 1581 रुपये के आसपास चल रहा है और मार्केट कैप 1700 करोड़ के आसपास है। यानी दोस्तों ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। दोस्तों अगर इस कंपनी के ऊपर मैं अपना व्यू देना चाहूँ तो दोस्तों इसका स्मॉल कैप कैटेगरी में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर वॉलेटिलिटी देखने के लिए मिलती है। तो इस बात को हमेशा ध्यान में आपको रखना चाहिए और किसी भी निवेश करने से पहले अपनी फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लेनी चाहिए या खुद की रिसर्च ज़रूर करनी चाहिए। उम्मीद है दोस्तों इस छोटे से वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिल गई होगी। अगर आपको ऐसी ही आसान भाषा में स्टॉक मार्केट की जानकारी अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।